क्यों हमारे 80% ओशंस अनएक्सप्लोर्ड हैं? क्या सीक्रेट्स अंधेरे में छिपे हैं? चलो डाइव करें। डीप ओशन में सूरज की रोशनी कभी नहीं पहुंचती। क्रीचर्स अंधेरे में ग्लो करते हैं और कुछ साइफाई से निकले लगते हैं। अंडर वाटर वॉल्केनोज हैं, जायंट स्क्विड हैं और समंदर के नीचे लेक्स भी हैं। साइंटिस्ट हर साल नई स्पीशीज डिस्कवर करते हैं, हमने बस सरफेस को छुआ है। डीप ओशन में हमारी कल्पना से ज्यादा सीक्रेट्स छिपे हैं। क्या आप और एक्सप्लोर करने के लिए तैयार हैं? लाइक और फॉलो करें।